फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 13C एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन में स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का ये फाइल का ऐप ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको सिस्टम ऐप लिखा है, इसे सिलेक्ट करना है। अब इस पेज में नीचे आएंगे तो आपको ये एंड्रॉइड सिस्टम इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको स्टोरेज का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ये पेज आएगा, इसे ओके करना है तो आपका एक कैच के सामने डेटा ये जीरो हो जाता है। ठीक है, अब देखिए एक काम ये भी करना है, आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है, स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है जिसके कारण स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखना है, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है। ठीक है, तो दोस्तों मेरे बताए हुए इन सभी तरीकों को आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए इन सभी तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है,